इधर ही आता है हमारा ब्लीच, जिसके अंदर पूरी शोनन का मेरे हिसाब से वन ऑफ द गोटेड एंटागनिस्ट एग्जिस्ट करता है, आइजन। अगर ब्लीच के अंदर पत्ता भी हिला है तो वो भी आइजन का प्लान है। जिन्होंने मांगा पढ़े है उन्हें पता है इचिगो और उर्यू का पैदा होना भी आइजन का प्लान था। इचिगो के अंदर ये सारी पावर है, इवन वासल और रेस भी, वो भी किसकी देन है, आइजन की। ही जस्ट वांट टू सी कि एक लौंडे के अंदर ये सब कुछ मिला दे तो क्या होगा। एंड ऑल्सो आइजन इज वन ऑफ द मोस्ट यूनिक एंटागनिस्ट एवर एग्जिस्ट इन शोनन, जिसकी कोई भी बैक स्टोरी एग्जिस्ट नहीं करती।